ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਪੈਡਾਗੋਜੀ ਦੇ ਕੁਝ ਪ੍ਰਸ਼ਨਾਂ ਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਪੇਪਰ 1 ਤੇ ਪੇਪਰ 2 ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਸਿਲੇਬਸ ਹੈ ਜੀ ਜਾਂ ਫਿਰ ਟੌਪਿਕਸ ਹੈਗੇ ਆ ਜੀ ਉਹ ਕਵਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੀ ਆਪਣੀ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ। ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਹਜੇ ਵੀ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਬਟਨ ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰੋ ਜੀ ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਵੀ ਹੋਏਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਵੀ ਕਲਿੱਕ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਕੱਲ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕੋਈ ਵੀ ਵੀਡੀਓ ਅਪਲੋਡ ਕਰਾਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਮਿਲ ਜਾਇਆ ਕਰੇਗੀ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੇ ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਹੈ ਜੀ ਅੱਜ ਦਾ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਪਹਿਲਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਹੈ ਪਾਠ ਪੁਸਤਕਾਂ ਵਿੱਚ ਚਿੱਤਰ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਹਨ ਕਿਉਂਕਿ। ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਾਠ ਪੁਸਤਕਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਟੈਕਸਟ ਬੁੱਕ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਸੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਚਿੱਤਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕਿਉਂ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ? ਮੰਨ ਲਓ ਕਿ ਇੱਕ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਸਕੂਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਹੈ ਆਪਾਂ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜੇਕਰ ਉਹਦੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਚਿੱਤਰ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਕੱਲ ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਵੀ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਬੜੇ ਹੀ ਰੰਗ ਬਿਰੰਗੇ ਜਿਹੇ ਚਿੱਤਰ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੀਆਂ ਪਿਕਚਰਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਹਿ ਲਓ ਪਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਪਿਕਚਰਸ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਵੀ ਕਹਾਣੀਆਂ ਨੂੰ ਬੜੇ ਹੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਵੇ ਨਾਲ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਸੋ ਇਹ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਪਾਠ ਪੁਸਤਕਾਂ ਵਿੱਚ ਚਿੱਤਰ ਦੇਣ ਦੀ ਇੱਕ ਪੁਰਾਣੀ ਪਰੰਪਰਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਚਿੱਤਰ ਦਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਚਿੱਤਰ ਦੇ ਰਿਹਾ। ਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਵਾਬ ਸਹੀ ਹੋਏਗਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਬੀ, ਚਿੱਤਰ ਪਾਠ ਦੀ ਸ਼ੋਭਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਵਧਾ ਦਿੰਦੇ ਹਨ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਚਿੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਹੈ ਨਾ ਵੀ ਪਾਠ ਦੀ ਸ਼ੋਭਾ ਜਿਹੜੀ ਵੱਧ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਇਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਸੀ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਚਿੱਤਰ ਚੰਗੇ ਲੱਗਦੇ ਹਨ, ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਚਿੱਤਰ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਬੜੇ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦੇ ਆ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਇਹ ਚਿੱਤਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਦਿੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ? ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਡੀ ਕਿ ਚਿੱਤਰ ਅਮੂਰਤ ਭਾਵਾਂ ਨੂੰ ਮੂਰਤੀਮਾਨ ਕਰਦੇ ਹਨ? ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਇਹਦਾ ਜੀ, ਅਮੂਰਤ ਭਾਵਾਂ ਨੂੰ ਮੂਰਤੀਮਾਨ ਕਰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਮੈਜੀਨੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਆ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕੰਕਰੀਟ ਜਿਹੜਾ ਥਿੰਕਿੰਗ ਹੈਗੀ ਆ ਵੀ ਉਹ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਦੇ ਆ। ਇੱਥੇ ਅਮੂਰਤ ਭਾਵਾਂ ਤੋਂ ਮਤਲਬ ਹੈ ਜੀ ਅਬਸਟ੍ਰੈਕਟ ਜਿਹੜੀ ਥਿੰਕਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਮੂਰਤੀਮਾਨ, ਕੰਕਰੀਟ ਇੱਕ ਕਹਿ ਲਓ ਨਾ ਵੀ ਥਿੰਕਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਚਿੱਤਰ ਹੈਗੇ ਉਹ ਐਕਚੁਅਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਉਹ ਫੀਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਐਬਸਟ੍ਰੈਕਟ ਥਿੰਕਿੰਗ ਹੋਣਗੀਆਂ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਪਿਕਚਰਸ ਨੂੰ ਹੀ ਵੇਖ ਕੇ। ਮੰਨ ਲਓ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਜੇਕਰ ਉਹ ਪਿਕਚਰ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹੇਗਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕਹਿ ਲਓ ਨਾ ਵੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਦੀ ਰੀਅਲ ਲਾਈਫ ਨਾਲ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਕੋਰੀਲੇਟ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਰਿਲੇਟ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਡੀ ਤੇ ਕਰੋ ਟਿਕ। ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਅਗਲੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਤੇ। ਅਗਲਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਹੈ, ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਪੱਧਰ ਤੇ ਪੜ੍ਹਨ ਕੌਸ਼ਲ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ। ਪੜ੍ਹਨ ਕੌਸ਼ਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੀ? ਰੀਡਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਹ। ਸੋ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਪੱਧਰ ਤੇ, ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਜਿਹੜਾ ਲੈਵਲ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਰੀਡਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਦਾ ਕੀ ਐਕਚੁਅਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੀਨਿੰਗ ਕੀ ਹੈ? ਅੱਖਰਾਂ ਨੂੰ ਜੋੜ ਜੋੜ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਬੀ ਪਾਠ ਪੁਸਤਕਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਹ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਸੀ ਛਪੀ ਹੋਈ ਸਮੱਗਰੀ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਪ੍ਰਿੰਟਡ ਮਟੀਰੀਅਲ ਹੈ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਸਮਝ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਕਿ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝ ਕੇ ਪੜ੍ਹਿਆ ਜਾਵੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਜੀ ਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਾਠ ਪੁਸਤਕਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਲੂਐਂਸੀ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਅੱਖਰਾਂ ਨੂੰ ਜੋੜ ਜੋੜ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨਾ। ਬੜਾ ਹੀ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਜੀ ਇਹਦਾ ਕੀ ਹੋਏਗਾ। ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਹੀ ਜਵਾਬ ਹੈ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਬੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਡੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਹੀ ਜਵਾਬ ਹੈ, ਸਮਝ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨਾ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਪਾਠ ਪੁਸਤਕ ਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਹ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਬਟ ਜੇਕਰ ਉਹ ਸਮਝੇਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣਾ ਮੇਨ ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਕੁਝ ਬੱਚਾ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਉਹਨੂੰ ਐਟਲੀਸਟ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝ ਤਾਂ ਆਵੇ ਨਾ, ਭਾਸ਼ਾ ਆਪਾਂ ਕਿਉਂ ਪੜ੍ਹਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਸਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝ ਸਕੇ, ਕੱਲ ਨੂੰ ਹੈ ਨਾ ਵੀ ਆਪਦੀ ਰੀਅਲ ਲਾਈਫ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਸ਼ਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵਰਤੋਂ ਹੈ, ਆਪਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਚਾਰ ਹੈਗੇ ਆ ਜੀ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਸਕੇ। ਸੋ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਜਿਹੜਾ ਡੀ ਹੈ ਜੀ ਇਹਦੇ ਤੇ ਕਰੋ ਟਿਕ। ਇਸਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਅਗਲੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਤੇ। ਅਗਲਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਵੇਖੋ, ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਪੱਧਰ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਮੁੱਖ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਬਾਲ ਸਾਹਿਤ ਦੀ ਚੋਣ ਕਰਨਾ ਪਸੰਦ ਕਰੋਗੇ? ਕਿਹੜੇ ਹੈ ਜੀ ਬੱਚੇ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਲੈਵਲ ਵਾਲੇ? ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਲਿਟਰੇਚਰ, ਕਿਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੁੱਕਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਜੀ, ਸਿਲੇਬਸ ਦੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਆਪਾਂ, ਹੋਰ ਦੂਜੇ ਬਾਲ ਸਾਹਿਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕਿ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਬਾਲ ਸਾਹਿਤ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੂਜ਼ ਕਰਨ ਨੂੰ ਦਿਓਗੇ? ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਸੋ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਏ ਵੇਖੋ, ਜਿਹੜਾ ਦਿਲਚਸਪ ਢੰਗ ਨਾਲ ਕਦਰਾਂ ਕੀਮਤਾਂ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੰਦਾ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਮੋਰਲ ਵੈਲਿਊਜ਼, ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੋਰਲ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਗਿਆਨ ਹੈ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮਿਲਦਾ ਹੋਵੇ, ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਬੁੱਕਸ ਪੜ੍ਹਨ ਲਈ ਕਵਾਂਗੇ? ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਬੀ, ਜਿਹੜਾ ਦਿਲਚਸਪ ਢੰਗ ਨਾਲ ਵਿਗਿਆਨ ਤੱਥਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਂਦਾ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਇੰਸ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਫੈਕਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਕੋਈ ਗੱਲ ਲਿਖੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸੂਰਜ ਦੀਆਂ ਕਿਰਨਾਂ ਵੀ ਤਨ ਨੂੰ ਧਰਤੀ ਤੇ ਪਹੁੰਚਣ ਲੱਗੇ 500 ਸੈਕਿੰਡ ਲੱਗਦੇ ਆ, ਵੀ ਮਤਲਬ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਫੈਕਟ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਆਪਾਂ ਮੇਨਲੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਵਾਂਗੇ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨ ਹੋ। ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਦਿਲਚਸਪ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਅਨੁਭਵ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਵੇ, ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਨਾ, ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਬਾਲ ਸਾਹਿਤ ਹੋਏਗਾ, ਬਾਲ ਸਾਹਿਤ ਕੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ ਬੜਾ ਹੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਨਾਲ ਕਹਿ ਲਓ ਉਹ ਜੁੜਿਆ ਹੋਵੇ, ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ
कि दिलचस्प भी होवे जिहड़े पेजेस हैगे आ जी वह भी घट होण। जे तुसीं सोच रहे हो कि ऑप्शन नंबर डी जवाब सही हो सकता है सो इत्थे इहनूं भी आपां वेख लवांगे, बट आपां होर ऑप्शनां नूं पहलां वेखदे हां जिहड़ा दिलचस्प ढंग नाल कदरां कीमतां दी सिक्ख्या दिंदा है। सो प्राइमरी लैवल वाले बच्चों नूं कदरां कीमतां आपां सिखाउणियां तां हुंदियां ने, बट मेनली आपां की करना हुंदा है, आपां जदों बच्चों नूं सिखाउणा हुंदा है ना तो उन्हां दे जिहड़े एक्सपीरियंस हैगे आ उन्हां दे इंट्रस्ट नूं तां ध्यान दे विच रखना ही रखना, ठीक है जी। सो उन्हां दे इंट्रस्ट नूं आपां ध्यान दे विच रखदे होए उन्होंने जो रीयल लाइफ एक्सपीरियंस है उन्होंने आप ज़्यादा प्रायोरिटी देवे जो भी आप प्रश्नों पर टिक लगाने हैं कि जो दिलचस्पता हो ही बच्चों के रीयल लाइफ अनुभव नाल एक्सपीरियंस नाल जी चीज़ है जी वो कनैक्ट होंगी हो फिर ही बच्चा उन्होंने लिटरेचर पढ़न के इंट्रस्ट विखाएगा। ऑप्शन नंबर जरा की है जी सी, ऑप्शन नंबर सी नूं तुसीं करो टिक। की पूछा जा रहा है कि प्राइमरी पद्धर के बच्चों लिए तुसी मुख्य रूप में किहड़े बाल साहित्य किहड़ा लिटरेचर जी उन्हां दी चोण करन लई कहोगे पसंद करोगे, क्योंकि आपां तां मेनली उही लिटरेचर चूज करांगे ना बच्चे लिए कि जिहड़ा उहदे लिए बैटर होवे कि बच्चा उहनूं इंट्रस्ट नाल पढ़े। जेकर रीयल लाइफ सिचुएशन नाल बच्चा कनैक्ट कर पा रहा तो ऑबवियस जी गल है उहदे लिए मतलब काफ़ी ज़्यादा हैल्पफुल भी रहेगा वो। ऑप्शन नंबर सी नूं करो टिक। चलते हैं अगले प्रश्न से, अध्यापक नूं भाषा सिखलाई दे समय किहड़ी गल ते बल देना चाहिए है। सो अध्यापक है जी तुसीं एज़ अ लैंग्वेज टीचर मान लो जिन्हें भी ये वीडियो वेख रहे हैं तुसी जदों क्लास विच पढ़ा रहे हो तो लगता भी लैंग्वेज टीचिंग दे विच सारे नालों वध जिहड़ी जरूरी गल है किहड़े ते जोर दोगे, भाषा की किताब ते जोर देंदे हो तुसी, भाषाई परीक्षण ते या फिर भाषा इस्तेमाल करन लई मौके ते या फिर घर के कम विच वन सुवनता। सो इत्थे दसो तुहानू की लगता है एज अ टीचर तुहानू की लगता है कि किहड़ा जवाब इत्थे सही हो सकता है। सो वेखदे हां जी इत्थे जिहड़ा तुहाडा सही जवाब है जी वह की होएगा मौके ते, ठीक है जी। जिथे बच्चा भाषा नूं वध तो वध उन्हूं बोलण दे मौके दिते जा रहे हैं जिहदे नाल की होएगा जी बच्चा जिहड़ा भाषा है जी उन्हूं बहुत ही चंगी तरह नाल सीख सकता है, ठीक है जी। सो वह भाषा इस्तेमाल करन दे लई मौके ते जिहड़े हुंदे आ जी आपां सारे नालों वध जोर जोर है जी वह देवांगे भाषा की किताब ते। सो यह तां फिर टैक्सट बुक सेंटर गल की जा रही है, भाषा परीक्षण भी नहीं होगा घर के काम में वन सुवनता भी नहीं, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। इस दे नाल ही चलते हैं जी आप अगले प्रश्न से, अगले प्रश्न की गल करते हैं। इस प्रश्न के विच तुहानू पूछा जा रहा है प्राइमरी पद्धर से मात भाषा सिक्ख्या का विधान है। सो इस दे विच मेनली ना किहड़ा आर्टिकल है जिहड़ा कि मदर टंग की गल करता है तुसीं इह दसना है। संविधान की धारा 338, संविधान की धारा जिहड़ी है 341 या फिर 352 या फिर 351। सो सोच के दसो इहदा जवाब की होएगा जी, इत्थे जिहड़ा तुहाडा सही जवाब है की होएगा जी। जिहड़ा आर्टिकल वैसे तो जे मैं सही दसा तो ये जवाब है नहीं गा क्योंकि मैं सीधे प्रीवियस ईयर ही चक्के हुए आ। सो ये ना सही जवाब है नहीं, इहदा जिहड़ा सही जवाब होगा जी होगा आर्टिकल 350A, आर्टिकल 350A, आर्टिकल 350A ते तुसीं करो टिक। 350 दे नाल ए भी लगेगा, इहदे विच मेनली की गल की गई है कॉन्स्टिट्यूशन है जिहड़ा इहदे विच ये गल की गई है कि एवरी स्टेट एंड लोकल अथॉरिटी है ना उन्हूं शुड की करना चाहिए एंडेवर टू प्रोवाइड एडुकेट फैसिलिटीज फॉर इंस्ट्रक्शन इन मदर टंग एट द प्राइमरी स्टेज ऑफ एजुकेशन टू चिल्ड्रन, ठीक है जी। सो ये मेनली गल की गई है कि प्राइमरी पद्धर से मात भाषा जी होएगी वो है ना यदि गल की गई है कि उन्होंने प्रमोट किया जाऊगा क्योंकि बच्चे जोड़े होंगे ने प्राइमरी पद्धर से कह लो कि उन्होंने मात भाषा के सारे वो जल्द ने जी वो समझ आदियां ने। सो इन्होंने कोई जवाब नहीं होगा इन्हां दे विच ऑप्शनां दे विच इहदा जवाब नहीं दिता होया। ऑप्शन नंबर मतलब कि इत्थे मान लो कि आर्टिकल 350A इहदा सही जवाब होना है। इस दे नाल ही चलदे हां आपां अगले प्रश्न ते। अगला जिहड़ा प्रश्न है पढ़ाई विच उच्चे सुर अते नीवें सुर दे प्रयोग नूं की कहा जांदा है, उहनूं तुसीं सुर लहर कहिंदे हो, कविता कहिंदे हो, जोड़ कहिंदे हो या फिर बल कहिंदे हो। इत्थे तुहाडा सही जवाब की होएगा जी, तुसीं सोच के दसो पढ़ाई विच उच्चे सुर कदे नीवें सुर जदों आउंदे ने जी इंटोनेशन कह लो मॉडुलेशन कह लो, सो उहनां नूं तुसीं कहिंदे की हो, उन्हां दे प्रयोग नूं तुसीं कहिंदे हो जी सुर लहर। ऑप्शन नंबर ए इज द राइट आंसर। चलदे हां जी अगले प्रश्न ते। अगला जिहड़ा प्रश्न है इहदे विच पुछा जा रहा है कि हेठ लिखियां विचों किहड़ा विकल्प पाठ पुस्तक दे अंदरूनी पक्ष नूं पेश करदा है। अंदरूनी पक्ष दा की मतलब है जी, तुसीं हुण ऑप्शनां नूं पढ़ी ते जवाब दो। डिजाइन, मुख पन्ना, पुस्तक दा मुल, ये पहले ही ऑप्शन सी जी, मतलब पहली ऑप्शन का कह लो कि इस तो बाद अगे होर भी ऑप्शन दित्तियां होईयां ने, एक बार तुसीं सुन लो। शब्दकोश, व्याख्या, टिप्पणी, ऑप्शन नंबर सी दे विच लिखा होया विशा समग्री, भाषा, रचना, कार नाल जाण पछाण या फिर ऑप्शन नंबर डी 4 सरलेख, संदर्भ ते चित्र। हुण तुसीं दसो भी इन्हां चारां दे विचों किहड़ी ऑप्शन सही होएगी। इत्थे लिखी हुई है केवल 1-3-4, केवल 2-3-4, केवल 1-2-3 या फिर केवल 3-4। हुण आपां इह वेख लैणे आ कि इहदे विच किहड़ा विकल्प अंदरूनी पक्ष नूं नहीं पेश करदा, उस तों बाद आपां अपना सही जवाब आपे लभ लांगे। वेखो डिजाइन, मुख पन्ना, पुस्तक दा मुल,
वैसे जेकर आप किताब से निगाह मारीे जेकर उदा किताब के बाहरी पन्ने की गल करिए या फिर कह लो कि जिहड़ियां बाहर दी चीज़ां हुंदियां ने उहदा की है पुस्तक का जिवें प्राइस हो गया उहदा डिजाइन हो गया यह अंदरूनी पक्ष नूं तां शो नहीं कर रही। सो ऑप्शन नंबर ए नूं तां आपां करता एलीमीनेट। ऑप्शन नंबर एक हो गया जी एलीमीनेट। हुण तुसीं इधर वेख लो ऑप्शनां दे विच कित्थे कित्थे ऑप्शन नंबर एक लिखा होया। ऑप्शन नंबर इधर ए लिखा होया केवल 1, 3, 4। ऑप्शन नंबर सी नूं भी एलीमीनेट करता। हुण रह गया ऑप्शन नंबर बी ते डी। ये वेखो 3-4 तो हैगा ही हैगा। ये तो आपको पता लग गया कि विशा समगरी भाषा रचना हाड़ नाल जाण पछाण ते सिरलेख संदर्भ चित्र ये तीन दोवें चीज़ा हैगियां ने। हुण आपां गल करदे हां शब्दकोश व्याख्या ते टिप्पणी। सो ये गल तो ठीक है ना। सो ये भी अंदरूनी पक्ष नूं पेश करदियां ने। सो ऑप्शन नंबर जिहड़ा बी है जी ये तुहाडा होएगा जी सही जवाब। इस दे नाल ही आपां चलदे हां जी अज दे आपां अगले प्रश्न ते। अगला जिहड़ा प्रश्न है ये बारे गल कर लैंदे हां। प्राइमरी पद्धर से पढ़न का आदर्श रूप की है। तुहानू की लगता है जी एक आदर्श रूप की जिहड़ी गल है कीती जा रही है प्राइमरी पद्धर से उत्थे रीडिंग की मेनली गल कीती है कि बोल बोल के पढ़ना तेजी नाल पढ़ना मौन पढ़ना या फिर ज्ञान पढ़ना। सो दोस्तों इत्थे बड़ा ही तुसीं सोच के दसना है कि इत्थे जवाब की होएगा। ज्ञान पढ़ना है इंटेंसिव रीडिंग, मौन पढ़ना नूं साइलेंट रीडिंग कह सकते हो, तेजी नाल पढ़ना तो तुहानू पता ही है। सो इत्थे तुहाडा सही जवाब की बन रहा है जी। प्राइमरी लैवल दे बच्चे है उन्होंने जेकर आप आदर्श रूप की गल करिए तो सारे नालों जिहड़ा वधिया तरीका है वह है बोल बोल के पढ़ना। काफ़ी बार तुसीं बच्चों नूं वेख्या भी होगा कि यह जिहड़ा तरीका है अपनाउंदे हैगे है जी। तो तुसीं सिचुएशन के अकॉर्डिंग इहदा जवाब देना है। की पता यही जिहड़ा सेम जवाब है किसी होर प्रश्न से बोल बोल के पढ़ना इत्थे गलत हो जाता। बट इत्थे वेखो प्राइमरी पद्धर से पढ़न का आदर्श रूप की है जी बोल बोल के पढ़ना। तो बाकी ऑप्शनों में जेकर वेखते हो तो ऑप्शन नंबर ए ही तुहाडा सही जवाब बनता है। चलते हैं जी अगले प्रश्न से। प्राइमरी पद्धर से बच्चा जमात विच गल्लां बातां करदे होए विच विच आपदी जिहड़ी माँ बोली हैगी है जी उहदे शब्दों का इस्तेमाल करता है तो तुसीं एज अ टीचर की कर सकते हो। ऑप्शन नंबर ए नूं पढ़ो माँ बोली का इस्तेमाल करन तो तुसीं कहोगे कि मना करोगे कि नहीं भी तू आपदी जिहड़ी भाषा हैगी है तो वह नहीं वरत सकता। या फिर ऑप्शन नंबर बी उसनूं निरोल पंजाबी की वरतों करने लिए मजबूर करोगे। सो मजबूर वर्ड तो नैगेटिव जहाँ नहीं लग रहा तुहानूं, मैनूं तो लग रहा है। ऑप्शन नंबर सी वेखो उसकी गल चाह नाल सुनोगे तो उसकी गल नूं पंजाबी विच दोहराओगे। उस दीआं गल्लां नूं तुसीं की करोगे जी सुनोगे तो उस दीआं गल्लां नूं पंजाबी विच आपां फिर रिपीट करांगे। या फिर ऑप्शन नंबर डी सारी जमात नूं ठीक शब्द का उच्चारण करवाओगे। सो ऑप्शन नंबर किहड़ा जवाब सही हो सकता है जी सोच के दसो। सो इत्थे की सी एक टीचर सी, टीचर की कर रहा सी जी एक जिहड़ा बच्चा सी गल करदे करदे आपदी ना गल्लां दे विच ओह आपदी जिहड़ी माँ बोली सीगी ओहदे शब्दां नूं ओहदी वरतों कर रहा सीगा, मतलब कि आपदी जिहड़ी मदर टंग सी। सो एज अ टीचर तुसीं की कर सकदे हो कि पहलां तां ओहदियां गल्लां नूं सुणो ध्यान नाल। तुसीं ओहदियां गल्लां नूं जदों तुसीं सुण लिया, क्योंकि मे बी जदों बच्चा बोल रहा उहनूं नहीं पता कि मैं आपदी मात भाषा दे जिहड़े शब्द हैगे आ ओह यूज़ कर रहे हां, क्योंकि उहनूं भी पता तां उहनूं भी है ना कि आपां पंजाबी दी क्लास दे विच हैगे आ, उहनूं भी पता कि हाँ भी आपां पंजाबी सिख रहे हां। सो उत्थे तुसीं एज अ टीचर की कर सकते हो कि पहलां तां ओहदियां गल्लां नूं सुणो ते उन्हां गल्लां नूं दुबारा पंजाबी विच दोहराओगे ते उह बच्चे नूं भी आपदी गलती दा पता लग जाऊगा कि अच्छा मैं आह वाला जिहड़ा शब्द सी इहनूं पंजाबी भाषा दे विच इस शब्द नूं आह चीज़ बोलदे आ। सो अगली बार जदों वह बच्चा बोलूगा तो कोशिश करूगा कि जिहड़ा मैं वर्ड पहलां बोलिया सी मात भाषा का उहनूं मैं पंजाबी विच ही बोलां। सो ऑप्शन नंबर जिहड़ा सी है जी ये तुहाडा की होएगा जी सही जवाब है। चलते हैं जी इस दे नाल अगले प्रश्न से। अगला प्रश्न है जुबानी लहजे का आकलन विच सब तो वध अहम पक्क है। जुबानी लहजे की गल की जा रही है जी। शुद्ध उच्चारण, प्रभावशीलता, ख्याल की अभिव्यक्ति करना या फिर अलंकारक भाषा। सो जदों भी तुसीं स्पीकिंग करदे हो स्पीकिंग की गल की जा रही है। सो एज ए जदों भी असैसमेंट की जाऊगी वो तुहानूं की लगता है इवैल्यूएशन जदों भी करनी है उहदे सारे नालों जिहड़ा इंपोर्टेंट जिहड़ा है पक्ष है तुहानूं की लगता है कि एज अ टीचर सारे नालों जरूरी गल कीड़ी है। शुद्ध उच्चारण, प्रभावशीलता जिहनूं फ्लुएंसी कह सकते हो, इहनूं एक्यूरेसी कह सकते हो शुद्ध उच्चारण नूं, ते ख्याल दी अभिव्यक्ति करना या फिर अलंकारक भाषा। यह तां तुसीं जवाब सही दे ही दिता होगा। ऑप्शन नंबर इत्थे सी तुहाडा सही जवाब है कि एज अ लैंग्वेज टीचर है ना जदों आपां मेनली स्पीकिंग स्किल की गल करते हैं उत्ते सारे नालों जिहड़ी जरूरी गल है वह की है जी ख्यालां दी जिहड़ी अभिव्यक्ति है जिहड़े आपदे तुहाडे विचार ने जी वह तुसीं एक दूजे के सामने रख सको। बच्चों के मेनली आप ही डिवलप करते हैं ना, एक्यूरेसी भी चलो आप डिवलप करनी होंगी है, फ्लुएंसी भी आ जाती है, बट मेनली जिहड़ा रीजन है जी ये पिछे कि आप ख्यालों की जी अभिव्यक्ति है। जेकर बच्चा आप भाषा सिखाते क्यों हाँ बच्चों क्लास के कि आप वैसे सिक्ख्या भी क्यों दें बच्चों कि कल फ्यूचर के जिंदगी दे जड़ियाँ मुश्किल ने उन्होंने डील करना सीख जाए बच्चा कि कल है ना रुजगार के साधन भी उन्होंने मिल जाए। यदा ओवरऑल मतलब सारिया चीज़ा ही आ जाएं, सिर्फ ये लिमिटेड दिया गल्ला नहीं होंदिया कि बच्चे सिर्फ आप किसी जॉब करने ले ही तैयार करना, सारिया ही गल्ला आ जाएं। तो मेन ये भी आऊगा ना कि ख्याल की अभिव्यक्ति करना। सो ये भी काफ़ी सारिया चीज़ा आ जाएं ने। ऑप्शन नंबर सी नूं करो टिक। चलते हैं आप अगले प्रश्न से। अगला प्रश्न है जी भाषा में त्रुटियां किस वल संकेत करदियां हन। त्रुटियां की होंदियां ने जी मिसटेक्स।
एरर्स, बच्चा जेकर बोलते हुए लिखते हुए पढ़ते हुए गलतियां कर रहा है तुहानू की लगता है क्यों गलतियां कर रहा है? वो कि भाषा के इस्तेमाल करने वाले विद्यार्थी की कमजोरी है, वो बच्चा कमजोर है इस करके वो गलतियां कर रहा है, या फिर ऑप्शन नंबर बी अध्यापक की गलती गलत विधि कि अध्यापक उन्होंने गलत दस रहा है, या फिर कह लो अध्यापक ने उन्होंने चंगी तरह पढ़ाया नहीं होना तो गलतियां कर रहा, या फिर ऑप्शन नंबर सी सीखने की विधि का एक पड़ा है कि एक ठीक है जी एक लर्निंग दिया एक कह लो कि एक स्टेज हैगी है कि हाँ भी बच्चा गलतियां करते ही नहीं जो सीखे, या फिर ऑप्शन नंबर डी भाषा की जमात के प्रभावहीन माहौल कि जी क्लासरूम है ना वह जो एनवायरमेंट वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है प्रभावशाली नहीं है कि ये कह सकते हैं। इतने जवाब जवाब की होएगा जी थोड़ा सही कि जेकर बच्चे सीखे तो गलतियां करे ना, जेकर तुम इन वीडियोज़ में वेख रहे हो 15 प्रश्न मैं करवाए तुम्हें ये 10 सही दते मान लो भी मैंने पता वैसे 13-14 तो सही कर ही दते होने बट मान लो जेकर 10 भी सही जवाब दें हो तो 5 गलत दते है भी यदा मतलब यदा नहीं कि तुम कुछ सीखा नहीं है, वो जोड़े 5 प्रश्न है तुम हम जो ट्राई करोगे तो यदा मतलब यही है ना कि तुम सीखने की कोशिश कर रहे हो, जेकर सीखने की कोशिश करोगे तो गलतियां करोगे, जोड़े वीडियोज़ में नहीं वेखते या फिर कह लो प्रैक्टिस नहीं करते सो उन कितने गलतियां करे क्योंकि वो सीखने का ट्राई ही नहीं कर रहे। सो मेनली एक स्टेज है कि तुम जो सीखने की कोशिश करोगे तो गलतियां भी करोगे, सो एक सीखने की विधि का एक पड़ा है स्टेज है। सो ऑप्शन नंबर सी करो टिक। इस दे नाल ही आपां चलते हैं अगले प्रश्न से। अगले प्रश्न वेखते हैं जी ये की पूछा गया है, वाइगोत्स्की के अनुसार भाषा सीखने किसकी खास भूमिका है, स्कूल की, मीडिया की, दिमाग की, या फिर समाज की? यह तो मैंने लगता कोई भी दस दूगा यदा जवाब, यह तो मैंने लगता काफ़ी बार जोड़ा यह प्रश्न है रिपीट हो चुका है। वाइगोत्स्की की तो आप थ्यूरी भी समझी सी ना, यह भी मैं तुम्हें एक्सप्लेन की थी थ्यूरी वाली क्लास के CDP स्पैशल सैशन वाली एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, उत्थे 10-12 वीडियो बनिया हुई ने जी, जिन्होंने नहीं वेखिया जरूर वेख लियो, वो भी काफ़ी सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। इतने वेखो वाइगोत्स्की के अनुसार भाषा सीखने किसकी भूमिका है, वाइगोत्स्की मेनली समाज की गल करते थे, कहते थे कि बच्चा जोड़ा है वह भाषा समाज तो सीखता है कि समाज के इंटरैक्ट करेगा उतों ही सारिया गलों सीखेगा। सो इतने जवाब की है जी ऑप्शन नंबर डी इज़ द राइट आंसर, ऑप्शन नंबर डी करो टिक। चलते हैं जी अगले प्रश्न से। शब्दों का अर्थ उदों समझ च आता है जदों, शब्दों का जोड़ा अर्थ है तो कदों समझ आता है, शब्द कोश च वेख के उन्होंने रट लिया जाए उदों समझ आएगा, या फिर ऑप्शन नंबर बी प्रसंग नाल जोड़ के उसका प्रयोग किया जाए, या फिर निरंतर अभ्यास किया जाए उपरोक्त चो कोई भी नहीं? इन्हों तिना मतलब एक बार तुम वेखो कि जवाब तुम सारे पॉजिटिव लग रहा है। रट लिया जाए जिथे आ गया रट लो, जिथे आ गया कि है ना भी बच्चे याद करवा दो, या फिर कह लो कि कोई नैगेटिव की नकारात्मकता गल की हुई, PS टैट का जोड़ा मर्जी एग्जाम हो भावें सी टैट हो PS टैट हो, जिथे यहो जे वर्ड आ गए ना मैमोराइजेशन रोट लर्निंग आ गया उन्होंने पहला ही एलीमिनेट कर दौ, एलीमिनेट कर दौ। तो इतने की गल पूछी जा रही है, शब्दों का अर्थ उदों समझ आता है जदों, जदों प्रसंग नाल जोड़ के उसका प्रयोग किया जाए। सो ऑप्शन नंबर बी तुहाडा सही जवाब है, निरंतर अभ्यास किया जाए। जे ये कंपैरिजन आप बी नूं वेखीए तो बी दे विच प्रयोग की गल की जा रही है, ऑप्शन नंबर मैं ये नहीं कह रहा कि सी तुहाडा गलत होगा, बट ऑप्शन के अकॉर्डिंग जेकर आप बेस्ट जवाब वेखीए वह की होगा जी ऑप्शन नंबर बी प्रसंग नाल जोड़ के उसका जोड़ा प्रयोग है जी वह किया जाए, ऑप्शन नंबर बी नूं करो टिक। इस दे नाल ही आप चलांगे जी अगले प्रश्न से। अगले प्रश्न की गल कर लैंदे आ जी, भाषा संबंधी त्रुटियां दे निवारण लई किहड़ी क्रिया सहायक सिद्ध हुंदी है? सो भाषा दे विच जदों भी गलतियां हुंदियां ने त्रुटियां दा जिहड़ा निवारण है, ठीक है जी, निवारण करन लई तुसीं की कर सकदे हो, किहड़ी क्रिया सारे नालों वधिया हो सकदी है? सिक्ख्यक अगवाई, उपचारात्मक सिक्ख्या, सिक्ख्यक निर्देश, या फिर निदानात्मक कारज? इत्थे तुहानूं की पूछा जा रहा है, निवारण करन दी गल कीती जा रही है। सो ऑप्शन नंबर डी तां लगा ना दिओ, ऑप्शन नंबर डी नहीं होएगा इत्थे, ऑप्शन नंबर लगेगा बी। ऑप्शन नंबर बी क्यों होगा जी? क्योंकि जेकर तुसी भाषा दे विच जेकर बच्चा है वह गलतियां कर रहा है, जेकर भाषा दे विच बच्चा गलतियां करेगा तो तुसी उन्हें किवें सुधार सकते हो? जेकर तुसी रिमेडियल क्लासेस लोगे फिर ही कह लो ना भी यह सहायक सिद्ध होगी, आप डायग्नोसिक काम नहीं करना, डायग्नोसिक टैसट नहीं लेना, आप पहला है ना भी उपचारात्मक जी सिक्ख्या है मिलने की आप भाषा से संबंधित त्रुटियां के निवारण की गल की जा रही है, सो उसके लिए तुसी उपचारात्मक जी सिक्ख्या है वो प्रोवाइड करोगे, रिमेडियल जी क्लास हैगी है जी वो प्रोवाइड करोगे। सो ऑप्शन नंबर बी नूं करो टिक। इस दे नाल ही आप चलते हैं जी अगले प्रश्न से। अगले प्रश्न के वेखते हैं जिहड़ा कि अज्ज दा अपना लास्ट प्रश्न होएगा, भाषाई इत्थे ना कौशल आऊगा, इत्थे तुसी ना थोड़ा जिहा सही कर लियो, भाषाई कौशल का सुभाविक क्रम है, भाषाई कौशल का जिहड़ा सुभाविक क्रम है जी वह की है? ऑप्शन वेखो, वाचन, मौखिक, सुनना, लिखना, मौखिक लिखना सुनना वाचन, सुनना मौखिक वाचन लिखना, मौखिक वाचन सुनना लिखना। अक्सर मैं दसदा हुंदा ना कि भाषा नूं सीखण लई आपां ने एक सीकुएंस नूं फॉलो करदे हां जिहदे विच एल आ गया, उस तो बाद आ गया एस, उस तो बाद आ गया आर,
उस तो बाद आ गया डबलू। एल तो की है जी लिसनिंग, ए हो गया जी सुनना। पहला वेखो किन्ना ऑप्शन दे विच पहला सुनना है, मैं तो लगता सिर्फ एको ही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, फिर मैं लगता सीधा ही सही जवाब हो गया, पर फिर भी आप वेखांगे। इस तो बाद की आता है जी स्पीकिंग, स्पीकिंग स्पीकिंग की होंगे जी बोलना, बोलने तो भाव की है जी मौखिक तो है, ठीक है जी मौखिक तो है। उस तो बाद आ गया जी रीडिंग, रीडिंग नूं आपां पंजाबी च वाचन कहने हैं। उस तो बाद आ गया जी राइटिंग, वेखो लिखा हो ना लिखना, मान लो आप एक एग्जाम्पल दें एक छोटा जहा बच्चा है ना वह बर्थ हो गया, पहला वो बोलना शुरू कर दिता है नहीं बोलता, पहला वो माँ प्यो बुलाते हैं, पहला वो माँ प्यो बुलाते हैं ना भी उन्होंने कुछ कुछ बोलते हैं, वह नाम लेंदे है कि हाँ भी बोलो पापा है ना, पहला कुछ बोलता रहता हौली हौली बोलना शुरू करता, मतलब पहला थोड़िया गलों सुनता है कि हो की रहा इधर, जो भुख वगैरह लगती है रोना शुरू करता उन्होंने जो रोने है या फिर कह लो कि वह हौली हौली बोलना शुरू कर देता है, बोलने तो बाद जो घर के है जी उन्होंने स्कूल भेजते हैं, स्कूल जो जाता है तो उत्थे मेले उन्होंने अखर का ज्ञान दिता जाता है, अखर के ज्ञान तो बाद करता है पहला तो रीड करना सीखता है, जो रीड करना उन्होंने आ जाता उस तो बाद लिखण का जो काम है जी वो द्वारा किया जाता है। सो ऑप्शन नंबर सी की है जी, ये थोड़ा सही जवाब हो गया। तो यह अज का अपना लास्ट प्रश्न से, उम्मीद करना सैशन इंजॉय जरूर किया होगा, जेकर सैशन इंजॉय किया है तो सैशन में लाइक करना बिल्कुल ना भुल्यो, चैनल से नवे हो चैनल हजे भी सबसक्राइब नहीं किया है तो चैनल सबसक्राइब जरूर कर लियो, फिर तो मिलेंगे तो सामने एक नवी वीडियो लैके। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, गॉड ब्लैस यू।